हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप। आज का हमारा टॉपिक है फोनिक साउंड्स। जैसा कि आपको पता होगा, हर अल्फ़ाबेट की अपनी एक साउंड होती है ताकि हम उसे पढ़ सकें और आसानी से बुक रीड कर सकें। तो आज मैं उसी के बारे में आपको पढ़ाने वाली हूँ। चलिए शुरू करते हैं। ए की साउंड होती है ए। ऐनक होता है ना हिंदी में। ए एप्पल। अब देखिए ए यहाँ पे होगा ए पल। पल। तो ए की साउंड है ए। आप समझ गए। बी की साउंड है ब। बैट। ब एट बैट। इसी तरह हर अल्फाबेट की एक अपनी साउंड होती है। सी की साउंड है क। जैसे कैट। कैट। डी की साउंड है ड। डॉग। डॉग। ई की साउंड है ए। एग। एग। एफ में आपको सुनाई दे रहा है एफ फिश। फिश। जी की साउंड है ग। ग्रेप। ग्रेप्स। एच की साउंड होती है ह। हैन। उसके बाद आता है आई की साउंड होती है ई। इग्लू। इग्लू। जे की साउंड होती है ज। जग। जग। उसके बाद आता है के की साउंड होती है क। का काइट। काइट। उसके बाद आएगा एल की साउंड होती है ल। लैम्प। लैम्प। उसके बाद आएगा एम की साउंड होती है मैंगो। मैंगो। उसके बाद है एन की साउंड होगी न। जैसा हम बोलेंगे तो उसमें आपको पता चलेगा एन। नेस्ट। नेस्ट। उसके बाद आएगा ओ की साउंड होती है ओ। ऑरेंज। पी की साउंड होती है पी की साउंड होती है प। तो इसमें हम लिखेंगे पिग। इसमें आएगा पिग। पिग। क्यू की साउंड होती है क्यू। क्विल्ट। आर की साउंड होती है आर। रैट। रैट। एस की साउंड होती है सन होता है सन। इस तरह से अगर आप इसकी साउंड्स याद कर लेंगे तो आपको बुक रीड करने में बहुत इजी हो जाएगा।
टी, टी की साउंड होती है ट, टी की साउंड होती है ट। टब, टीटा टब। यू, यू की साउंड होती है अ, यू अ। अम्ब्रेला, अम्ब्रेला, यू अ अम्ब्रेला। वी, वी की साउंड होती है व, वीवर वैन, वीवर वैन। डब्ल्यू, डब्ल्यू की साउंड होती है व, डब्ल्यू व वॉच। एक्स, एक्स की साउंड होती है किस, एक्स, एक्सरे, एक्सरे। वाई, वाई की साउंड होती है य, वाय याक, वाय याक। जेड, जेड की साउंड होती है जीब्रा, जीब्रा। तो इससे आपको बुक रीड करने में बहुत ईजी हो जाएगा। चलिए एक बार दोबारा करते हैं। ए एप्पल, बी बॉल, सी कैट, डी doll, E a egg, F a fish, G grapes, H a hen, I igloo, J jug, K kite, L a lamp, M a mango, N a nest, O orange, P pig, Q quilt, R a rat, S a sun, T tub, U umbrella, V van, W watch, X X-ray, Y yak, Z zebra। अब धीरे धीरे इसकी प्रैक्टिस करेंगे और फिर धीरे धीरे मैं आपको बुक रीड करना सिखाऊंगी। चलिए, अगर आपको वीडियो इजी लगा हो, इससे कुछ भी हेल्प लगेगी, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।